डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी DRDO कई नई राइफल और गन विकसित कर रहा है। हाल ही में भारत ने युग्रम 7.62 मिलीमीटर असॉल्ट राइफल तैयार की है, जो सेना और पुलिस के लिए बनाई गई है। इसके अलावा 2025 में एक नई 6.8 गुणा 43 मिलीमीटर असॉल्ट राइफल का प्रोटोटाइप भी सामने आया, जिसे भविष्य की स्टैंडर्ड राइफल माना जा रहा है। भारत में AK-203 जैसी राइफलों का उत्पादन भी शुरू हो चुका है और हर साल लाखों राइफल बनाने का लक्ष्य है। सरकार का फोकस मेक इन इंडिया पर है, जिससे देश खुद हथियार बना सके और विदेशी निर्भरता कम हो।